माशाल्लाह से बिल्कुल सुन इंजन है इसका। इस इंजन में हमारा ख़र्चा हुआ है तकरीबन 70,000 रुपये, और ये इंजन 70,000 में माशाल्लाह से बिल्कुल कंप्लीट हो गया ये। और ये इसका इंजन का साउंड सुनाते हैं आपको। माशाल्लाह से इंजन का साउंड बिल्कुल बेहतरीन है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं वसीम ऑटो वर्क्स। मित्सुबिशी लांसर 2007 मॉडल। इस इंजन में वाइट स्मोक था और क्रैंक आवाज़ कर रही थी, तो हमने इसका इंजन बाहर निकाला है। इंजन बाहर निकालने के बाद सारी चीज़ें चेक की हमने, तो इसकी स्लिप कटी हुई है, ये सारी स्लिप कटी हुई है इसके अंदर। तो अब ये जाएगा लेथ मशीन पे, इसमें न्यू पिस्टन डलेंगे। और ये इसकी क्रैंक है, एक क्रैंक भी कटी हुई है इसकी, क्रैंक ग्रैंड होगी, मेन बिगन नए डलेंगे। और ये इसके पिस्टन है, पिस्टन भी न्यू डलेंगे इसके। पहले भी किसी ने इसमें रिंग डाले हुए, और इसके अंदर किसी ने जुगाड़ की हुई है आवाज़ बंद करने के लिए। क्रैंक में इसके अंदर पैकिंग लगा के आवाज़ बंद करने की कोशिश की है किसी ने, लेकिन फिर भी आवाज़ आ रही थी। ये देख रहे हैं किसी ने पैकिंग लगाई हुई है, तो इसमें किसी ने पहले भी जुगाड़ करके ये काम किया हुआ है। इसके जो बिगिन है वो सारे कटे हुए हैं, तो इस वजह से इसमें पैकिंग लगा के तो इसकी आवाज़ बंद करने की कोशिश की है, लेकिन अभी भी आवाज़ आ रही थी क्रैंक में। तो हमने इसका इंजन बाहर निकाला है। बाहर निकालने के बाद सारी चीज़ें चेक कर ली हमने। इसका इंजन पूरा ओवरहाल होगा। ये इसके वॉल है और ये इसका हेड है। अब ये सारा सामान पहुंचाएंगे लेथ मशीन पे और ये सारा काम करवाएंगे इसका। और ये इसका ऑयल पंप है, ये ऑयल पंप भी हम इसका रिपेयर करवाएंगे, इसमें न्यू किट डलवाएंगे। तो हमने इसकी खाली असम्बली निकाली है बाहर। गियर यहीं लगा हुआ है इसका। ये ऑटोमेटिक है लांसर, मित्सुबिशी लांसर 2007 मॉडल। तो अभी ये सारा सामान लेथ मशीन पे पहुंचाएंगे। जो जो सामान चाहिए होगा उनको। वीडियो के साथ रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये इंजन फर्स्ट टाइम ओवरहाल होगा। सारा सामान स्टैंडर्ड पे निकला है, इसके पिस्टन स्टैंडर्ड पे निकले हैं और इसके क्रैंक भी स्टैंडर्ड पे। जब भी इंजन ओवरहाल हो, इसका ऑयल पंप लाजमी चेक करवाना चाहिए। अगर इसके अंदर किट डलनी है तो किट डलवाएं, वरना इसको सर्विस लाजमी करवानी चाहिए। तो हम सारा सामान अभी ये लेथ मशीन पे पहुंचाएंगे। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। माशाल्लाह लेथ मशीन से सामान आ गया तैयार होके। ये इसके न्यू पिस्टन है, पिस्टन 50 पे गए। पहले स्टैंडर्ड के थे पिस्टन, अब ये जो है ना इसका साइज़ 50 पे गया है। ये इसकी क्रैंक है, क्रैंक ग्रैंड हुई है, क्रैंक 25 पे गई है। और ये इसके मेन बिगन है, मेन बिगन हमने जापानी डाले इसके अंदर थायो के। और ये इसका हेड है, हेड फेस हुआ है और इसके अंदर वॉल न्यू डले। ये भी मुकम्मल तैयार करवाया हमने इसका, ये भी बेहतरीन तैयार हो गया है। अब इसके अंदर वॉल सील भी फिट करेंगे हम खुद, इसकी भी सारी फिटिंग करेंगे हम। और ये इसका ऑयल पंप है। ऑयल पंप के अंदर हमने किट न्यू डलवाई है ताकि प्रेशर अच्छा हो जाए और लैफ भी अच्छी चले, अच्छी लैफ हो जाए इंजन की। अभी सारा सामान तैयार है। ये इसका सामान है, टीपी गियरिंग है, सिलिकॉन, हेड गैस्केट, पैकिंग किट, ये सारा सामान है। सारा सामान ले लिया है हमने, अब इसकी फ़िटिंग करेंगे।
सही दिखा। बाहर गिरा। माशाल्लाह ब्लॉक कंप्लीट हो गया। ब्लॉक की फिटिंग होने के बाद अब बारी है हेड की। अब हेड फिट करेंगे, हेड की धुलाई होगी। हेड की धुलाई होने के बाद इसमें वाल सीलें बैठेंगी और वाल सीलें बैठने के बाद फिर हेड की फिटिंग होगी। ये इसके वाल है न्यू। अब इसकी धुलाई होगी हेड की, फिर इसके बाद फिटिंग शुरू होगी।
हेड की खींच रहे हैं, स्प्रिंग, रॉकर, ये सारी चीज़ें फिट होने के बाद अब बाकी जो फिटिंग है वो होगी। और जो इसके हेड के बोल्ट हैं वो सारे के सारे ख़राब हैं, खींचे हुए हैं। ये सारे बोल्ट ना खींचे हुए हैं, तो ये सारे बोल्ट 10 के 10 बोल्ट लाएंगे हम। ये सारे बोल्ट ख़राब हैं इनके, देख रहे हैं यहाँ से खींचे हुए सारे बोल्ट। पहले भी किसी ने टाइट किए, ज़्यादा ज़ोर लगाया तो ये बोल्ट खींच गए हैं, तो हम ये सारे बोल्ट लाएंगे। तो बाकी ये काम चल रहा है यहाँ पे। ब्लॉक कंप्लीट हो गया इसका, और उसके बाद इसका हेड भी कंप्लीट हो गया। ये फिटिंग इस वजह से रुकी हुई थी, इसके बोल्ट नहीं थे। इसके बोल्ट भी हम लेकर आ गए, 10 के 10 बोल्ट लेकर आ गए हम इनके। जो इसके पुराने वाले बोल्ट थे वो बोल्ट खींचे हुए थे, अगर हम दोबारा टाइट करते तो वो बोल्ट टूट जाते। तो हमने इस वजह से जो है ना इसके 10 के 10 बोल्ट ले आए। इसके पुराने वाले बोल्ट ये हैं, ये सारे के सारे बोल्ट जो ना ये खींचे हुए हैं। यहाँ से देख रहे हैं, ऊपर से मोटे हैं, यहाँ से खींचे हुए हैं। अगर हम इसको टाइट करते ये बोल्ट टूट जाते हैं ब्लॉक के अंदर, इसलिए हमने बोल्ट जो है ना दूसरे डाल रहे हैं। तो अभी ये दोबारा से फिटिंग चल रही है इसकी। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये गाड़ी इस वजह से बदनाम है, इसका तो एक सामान नहीं मिलता। अगर सामान मिल भी जाए, थोड़ा सामान इसका महंगा होता है। इस वजह से गाड़ी कोई इसी ये लेता नहीं है। दोबारा से फिटिंग चल रही है इसकी। नहीं आ गया। माशाल्लाह से सारा कंप्लीट होने के बाद इंजन अब ये गाड़ी में फ़िट करेंगे। मुकम्मल फ़िटिंग हो गई है। मुकम्मल फ़िटिंग होने के बाद अब जंजीर बांध रहे हैं इसमें और चैन कुपी से गाड़ी में बिठाएंगे। अब फिट करेंगे गाड़ी में। हमने पहले ये हाथ से निकाला था इंजन, 2-3 बंदों ने मिलके, तो बहुत मुश्किल हुई थी, बहुत वज़नी था ये। तो अब हम ये चैन कुपी से बिठाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इंजन कंप्लीट होने के बाद स्टार्ट कर दिया था हमने इसको। तो अभी आपको इंजन का साउंड भी सुनवाते हैं। ये वीडियो मैंने थोड़ी सी लेट बनाई है, ये तकरीबन 25 दिन हो गए इस इंजन बनाए हुए मैंने। इसमें थोड़ा सा मुझे टाइम का भी मसला था और इसकी थ्रोटल बॉडी में मसला था। इसकी जो है ना RPM अप डाउन हो रहे थे, तो हमने इसकी थ्रोटल बॉडी अरेंज की है, थ्रोटल बॉडी भी फिट कर दी हमने। तो माशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल कंप्लीट है। इंजन का साउंड भी सुनवाते हैं आपको।
स्टार्ट करें। माशाल्लाह से बिल्कुल सुन इंजन है इसका। इस इंजन में हमारा ख़र्चा हुआ है तकरीबन 70,000 रुपये, और ये इंजन 70,000 में माशाल्लाह से बिल्कुल कंप्लीट हो गया ये। और ये इसका इंजन का साउंड सुनाते हैं आपको। माशाल्लाह से इंजन का साउंड बिल्कुल बेहतरीन है। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।